दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल प्रयागराज अकादमी पे। और मैं आपको मैथ पढ़ाऊंगा और ये हमारा पहला वीडियो होगा मैथ का। यहाँ पे आपको सारी सुविधाएं मिलेंगी, सारे सब्जेक्ट चलेंगे और सारे टाइमिंग से एकदम सब्जेक्ट चलेंगे, तो आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं। सारे वीडियोज आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे। और ये जो हमारा मैथ होगा ये एसएससी, बैंक, रेलवे सबके लिए है। तो आप केवल मैथ पढ़ते रहिए उसकी और देखते रहिए हमारे वीडियो को। तो हम आज शुरू करेंगे अलजेब्रा, मैथ का नया टॉपिक अलजेब्रा। आज हम स्टार्ट करेंगे। तो अलजेब्रा में सबसे पहले हम फार्मूला, जो बेसिक फार्मूले हैं वहां से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि बिना फार्मूले के तो अलजेब्रा सॉल्व हो नहीं सकती। और पहले बेसिक फार्मूला, फिर ट्रिकी फार्मूला, और फिर उसके बाद हम एक के बाद एक हर टाइप के क्वेश्चन करते जाएंगे। तो पहले बेसिक फार्मूला लिखना है आपको, बेसिक फार्मूला। उसके बाद आपका होगा ट्रिकी फार्मूला, ट्रिकी फार्मूला। और उसके बाद आपके क्वेश्चन होंगे लगभग कई टाइप के। और उसके बाद लास्ट में आपको हम एक स्पेशल ट्रिक बताएंगे जिसको पुटिंग वैल्यू बोलते हैं, वैल्यू मेथड, जिससे आप बड़े से बड़े क्वेश्चन को भी चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं पहले अपने फर्स्ट सेशन से, बेसिक फार्मूला। तो आज बेसिक फार्मूला ये बताएंगे, उसके बाद आपको मिलेगा ट्रिकी, उसके बाद क्वेश्चन करवाएंगे, उसके बाद क्वेश्चन में ही आपको ये पुटिंग वैल्यू मिलता जाएगा जहां जहां आपको नीड उसकी पड़ेगी। तो फिर स्टार्ट करते हैं। एक मिनट सर वो बेसिक फार्मूला। पहला नंबर जो सबसे छोटा फार्मूला होता है आपका, a प्लस बी का होल स्क्वायर इज इक्वल टू a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab। दूसरा a माइनस बी का होल स्क्वायर इज इक्वल टू a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 2ab। तीसरा फार्मूला आपका a स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इज इक्वल टू, एक ब्रैकेट में a माइनस बी और दूसरे में a प्लस बी। चौथा फार्मूला a प्लस बी प्लस सी का होल स्क्वायर इज इक्वल टू a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर प्लस 2ab प्लस 2bc प्लस 2ca। इसी में कभी कभी क्या करता है कि यहाँ पे प्लस के स्थान पे कुछ माइनस कर देता, तो आप इस पे भी ध्यान दीजिए। 5 नंबर फार्मूला a प्लस बी माइनस सी का होल स्क्वायर इज इक्वल टू a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर प्लस 2ab माइनस 2bc और माइनस 2ca। ये आपका फार्मूला बनता है। और 6 नंबर a माइनस बी प्लस सी का होल स्क्वायर इज इक्वल टू a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस 2ab माइनस 2bc प्लस 2ca। और तीसरा फार्मूला इसी पे इसका माइनस a प्लस बी और प्लस सी का होल स्क्वायर इज इक्वल टू a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर प्लस माइनस 2ab माइनस 2bc प्लस 2bc और माइनस 2ca। ये आपका 7वां फार्मूला। तो आप फार्मूले को नोट कर लीजिए, एक बार ध्यान से देख लीजिए, उसके बाद हम इसको मिटा देंगे। ठीक है, तो फिर मिटाते हैं इसको।
तो आप लोग लिख लीजिए इसको, उसके बाद हम इसको मिटा दे रहे हैं। उसके बाद आपका अगला फार्मूला होगा क्यूब से रिलेटेड a प्लस बी का होल क्यूब इज इक्वल टू a क्यूब प्लस b क्यूब प्लस 3ab एंड ब्रैकेट में a प्लस b, a माइनस b का होल क्यूब इज इक्वल टू a क्यूब माइनस b क्यूब माइनस 3ab एंड ब्रैकेट में a माइनस b। इसी में फार्मूला बनता है a क्यूब प्लस b क्यूब का, ये होता है एक ब्रैकेट में a प्लस b और दूसरे में a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर और माइनस ab। दूसरा इसी का a क्यूब माइनस b क्यूब इज इक्वल टू a माइनस b और इसमें ब्रैकेट में a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस ab ये बनता है। और इसके बाद ये दोनों फार्मूले बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके सबसे इंपॉर्टेंट ज्यादा जो फार्मूला है वो आपका बनता है a क्यूब प्लस b क्यूब प्लस c क्यूब माइनस 3abc इज इक्वल टू वन ब्रैकेट में a प्लस b प्लस c और दूसरे ब्रैकेट में आपका बनता है a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस c स्क्वायर माइनस ab माइनस bc माइनस ca। अब यहाँ पे आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा, अगर इसमें मैं यहाँ से इसके नए फार्मूले को इसी से बना रहा हूँ, अगर यहाँ पे ध्यान दीजिए इसमें सब में 2 से मल्टीप्लाई और 2 से डिवाइड कर देंगे, 2 से गुणा 2 से भाग, तो यहाँ बचेगा a प्लस b प्लस c एक ब्रैकेट में और यहाँ पे बटे 2 अपान, और फिर यहाँ से हम 2 से मल्टीप्लाई किए 2a स्क्वायर प्लस 2b स्क्वायर प्लस 2c स्क्वायर माइनस 2ab माइनस 2bc माइनस 2ca। फिर इसको हम लिख सकते हैं a प्लस b प्लस c और अपान 2, यहाँ से इसको लिख सकते हैं a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर और इसको 2 है तो एक हम तोड़ दे रहे हैं। उसके बाद यहाँ से आपका माइनस 2ab है, इसको इसके साथ ले आ लीजिए माइनस 2ab। अभी यहाँ पे एक a स्क्वायर आपका बचा है तो प्लस a स्क्वायर, इसके साथ आप ले लीजिए c को, एक c स्क्वायर माइनस 2ca। उसके बाद अभी यहाँ पे एक b और एक c बचा हुआ है तो प्लस b स्क्वायर प्लस c स्क्वायर माइनस 2bc। आप देखेंगे 2a स्क्वायर, एक ये यहाँ पे, एक ये यहाँ पे, एक b यहाँ पे, एक b यहाँ पे, एक c यहाँ पे, एक c यहाँ पे, तो कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ अच्छा है। तो आगे इससे a प्लस b प्लस c अपान 2, यहाँ पे अगर आप ध्यान दीजिए तो a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर माइनस 2ab ये फार्मूला होता है हमारा a माइनस b का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे हम ब्रैकेट लगा के लिखेंगे a माइनस b का होल स्क्वायर और प्लस ये a माइनस सी का होल स्क्वायर ये बन रहा है प्लस a माइनस सी का होल स्क्वायर और प्लस b माइनस सी का होल स्क्वायर। ये आपका एक नया फार्मूला निकल के आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप डायरेक्ट चेक कर सकते हैं। और उसके बाद इसका एक फार्मूला और बनता है, मैं आगे बता रहा हूं, तब तक इसको आप नोट कर लीजिए। इसको नोट हो गया जी? ओके, तो इसको यहाँ पे ऐसे रहने दीजिए, यहाँ से देखते हैं फिर ऊपर। अभी यहीं से आप देखिए मैं क्या करता हूं, ये फार्मूला इतना है, यहां से फिर एक बार लिखते हैं a क्यूब प्लस b क्यूब प्लस c क्यूब माइनस 3abc इज इक्वल टू एक ब्रैकेट में a प्लस b प्लस c। अगर यहां से आप ध्यान दें ये बन रहा है a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस c स्क्वायर, और हमारा एक फार्मूला होता है a प्लस b प्लस c का होल स्क्वायर, हमने अभी आपको बताया था
होल स्क्वायर इज इक्वल टू होता है ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर प्लस 2ab प्लस 2bc और प्लस 2ca। क्या हम यहाँ से दो कॉमन नहीं ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हैं। तो यहाँ से आप दो कॉमन ले लीजिए और उसके बाद आपको बचता क्या है, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर प्लस 2, यहाँ पे हम जब कॉमन लिए तो यहाँ बचा ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए। हमें इतनी की वैल्यू चाहिए तो इतना हमें यहाँ चाहिए, बाकी को इधर आप भेज दीजिए। अगर इधर प्लस है तो इधर माइनस हो जाएगा आके। तो ए प्लस बी प्लस सी का होल स्क्वायर माइनस 2 और ब्रैकेट में ए बी प्लस बी सी और प्लस सी ए, ये चीज आपका बनता है। और इसके स्थान पे हम इसको रखेंगे तो आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये आपका बनेगा a प्लस बी प्लस सी। और फिर इसके स्थान पे हम इतना पूरा रख रहे हैं, यहाँ पे एक मिडिल ब्रैकेट यूज कर लेते हैं और यहाँ पे a प्लस बी प्लस सी का होल स्क्वायर और यहाँ पे माइनस 2 और ब्रैकेट में ए बी प्लस बी सी और प्लस सी ए, ये वाला। और यहाँ से भी अगर हम माइनस कॉमन लेंगे तो सब प्लस में हो जाएगा, तो माइनस कॉमन और यहाँ पे ए बी प्लस बी सी और प्लस सी ए, ये आपका बनता है। ध्यान दीजिए यहाँ पे माइनस 2 ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए और यहाँ पे केवल एक है, तो -2 एंड -1 इज इक्वल टू -3, तो आपका -3 हो जाएगा। तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिए a प्लस बी प्लस सी और यहाँ पे a प्लस बी प्लस सी का होल स्क्वायर, यहाँ पे ब्रैकेट रहेगा मिडिल वाला, और यहाँ पे -3 ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए, ये। और उसके बाद आप चाहें तो इसका अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये a प्लस बी प्लस सी का होल क्यूब, ये बना, एंड -3 ब्रैकेट में a प्लस बी प्लस सी और ये ए बी, एक ब्रैकेट में ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए, ये आपको फार्मूला निकल के आता है। अगर आप a प्लस बी प्लस सी का होल क्यूब निकालना चाहते हैं तो यहाँ पे ये चल ही रहा है आपका a क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस सी क्यूब -3abc। अगर a प्लस बी प्लस सी का होल क्यूब चाहते हैं तो इस चीज को हम इधर ला के रख देंगे, तो आपका बन जाएगा, ऊपर लिखते हैं जो आपका नया फार्मूला आएगा a प्लस बी प्लस सी का होल क्यूब इज इक्वल टू a क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस सी क्यूब -3abc, और ये इधर माइनस में है तो ये इधर आके आपका प्लस हो जाएगा और यहाँ पे बन जाएगा +3a प्लस बी प्लस सी और ब्रैकेट में ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए। अगर आप चाहे तो -3abc को पीछे भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अगर आपकी इच्छा हो तो। प्लस सी क्यूब प्लस 3a प्लस बी प्लस सी ब्रैकेट में ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए -3abc। तो आज का ये रहा आपका बेसिक फार्मूला। उसके बाद कल हम चर्चा करेंगे ट्रिकी फार्मूले पे। बेस्ट ऑफ लक। अगर आपको अच्छा लगे तो अच्छा रिस्पॉन्स दीजिएगा और हम और अच्छा करने का भरपूर प्रयास करेंगे। गुड लक।